20 लाख की मशीन का इंजन अचानक से नीचे गिर जाएगा और इतना बड़ा हादसा हो जाएगा, सोचा नहीं था। और ये सब किसने और कैसे किया है, चलो बताता हूँ। तो हमारी सबसे छोटी वाली 15 टन HDD मशीन बहुत ज्यादा गर्म होती है, इसे लंबे समय तक चलाना बहुत मुश्किल है। इसीलिए पिछले 1 साल से हम नए इंजन की तलाश में हैं, और अभी तक हमें ऐसा कुछ नहीं मिला है। इंजन को निकालने के लिए सबसे पहले हमें इसका हुड निकालना होगा, जिसके लिए चेन कुप्पी को लगाने के बाद हमने हुड को उठाना स्टार्ट कर दिया। और जब हुड पूरी तरह से निकल गया, हमने एक एक करके इंजन से लगे हुए सारे पार्ट्स को अलग कर दिया। अब बारी है इंजन को उठाने की। पर जैसे ही मैंने इंजन को ऊपर उठाना स्टार्ट किया और उसे बाहर निकाला, तो रॉड के फिसलने के कारण पूरा इंजन